Hello student, let us begin with algebra 1 for MSc students. सब तो पहला आप शुरू करांगे इस algebra नो normal series से composition series की definitions. हाँ जी normal series समझन तो पहला सब तो पहला सब normal series नो समझना बहुत जरूरी है. सब normal series की हिंदी है a sequence of subgroups G naught G1 up to G min of a group G. जी अपने को कोई ग्रुप है ये जी नॉट जी वन अपने जी म्यू ये की है सारे के सारे सब ग्रुप्स ने आप एक सीरीज लिख रहे हैं सीरीज की है ई इज इक्वल टू जी नॉट जी सब तो पहला जेड़ा सब ग्रुप है ई विच इज इक्वल टू जी नॉट कि विच कंटेन है जी वन का दे चाहे जी टू च अप टू जी म्यू कि इक्वल है जी के बराबर ये एक आप सीरीज लिखी है इसमें आप सब नॉर्मल सीरीज कदों कहेंगे If each gi minus 1 is a normal subgroup of gi for all i, can is the matlab hai ki g naught matlab e, e should be a normal subgroup of g. Ye apan nu pata, e is always a normal subgroup of g, singleton set e. g1 is a normal subgroup of g, g2 should be a normal subgroup of g. Ye sare de sare jehde subgroups ne g de, ए नॉर्मल सब ग्रुप होने चाहिए है ये सब नॉर्मल सीरीज दे विच की है कि जी नॉट जी वन का नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए जी वन जी टू जी थ्री का जी म्यू माइनस वन जी म्यू का नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए जी ये नॉर्मल सब ग्रुप्स है दैन इनू आप कहेंगे सब नॉर्मल सीरीज कहेंगे हूँ ये सब सारे के सारे जिहड़े सब ग्रुप्स आ इन्हां दे आपां फैक्टर ग्रुप्स लिख सकते हैं क्योंकि आपां पता फैक्टर ग्रुप्स बी एस सी दे विच आपां पढ़िया होया फैक्टर ग्रुप की हुंदा जी बाय एच आपां फैक्टर ग्रुप लिखते हैं वी इहदे एच इज़ ए नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ जी इत्थे अपने को की है जी आई माइनस वन जी आई का नॉर्मल सब ग्रुप आ दैट मीनस अपने को फैक्टर ग्रुप की आ गया जी आई ओवर जी आई माइनस वन इन्हों आप सब नॉर्मल सीरीज़ के की कहेंगे फैक्टर ग्रुप्स करा कहेंगे मतलब कि अपने को की आ गया जी वन जेड़ा दैट जी वन ओवर जी नॉट ये भी फैक्टर ग्रुप बन गया जी टू ओवर जी वन भी फैक्टर ग्रुप बन गया जी थ्री ओवर जी टू भी की बन गए फैक्टर ग्रुप्स इस तरह आप सारे के सारे फैक्टर ग्रुप्स फाइंड आउट कर सकते हैं फर्दर इफ ईच जी आई इज ए नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ जी इटसेल्फ जे सारे के सारे जी आई जे सारे सब ग्रुप्स आ जे जी दे नॉर्मल सब ग्रुप हो जाते तो दैन इस सीरीज़ में आप कहेंगे नॉर्मल सीरीज ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਸਬ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਅਤੇ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ ਸਬ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਆਈ ਮਾਈਨਸ ਵਨ ਜੀ ਆਈ ਦਾ ਨੋਰਮਲ ਸਬ ਗਰੁੱਪ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਐਂਡ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਬ ਗਰੁੱਪ ਜੀ ਦੇ ਨੋਰਮਲ ਸਬ ਗਰੁੱਪ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਗਜ਼ੈਂਪਲਸ ਦੇ ਨਾਲ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਜੀ ਗਰੁੱਪ ਆ ਦੈਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਗਰੁੱਪ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੀ ਥਰਡ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਆਫ ਆਈਡੈਂਟੀ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਈਡੈਂਟੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਦੇ ਕਰਦਾ ਇਸ ਲਈ ਆਪਾਂ ਆਈਡੈਂਟੀ ਸੈੱਟ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਸਿੰਗਲਟਨ ਸੈੱਟ ਸਪੋਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਈਡੈਂਟੀ ਸੈੱਟ ਜੀ ਨੋਟ ਦੇ ਇਕੁਅਲ ਆ ਜੀ ਨੋਟ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਏ ਸਬਸੈੱਟ ਆਫ ਜੀ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਸਪੋਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਆਈ ਸਪੋਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਆਈ ਲੈ ਲਓ ਜੀ ਜੇ ਲੈ ਲਓ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹਨੂੰ ਸਪੋਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਜੀ ਇਜ਼ ਐਨੀ ਗਰੁੱਪ ਹਾਂਜੀ ਈ ਆਈਡੈਂਟੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਗਲਟਨ ਸੈੱਟ ਆ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਗਰੁੱਪ ਦਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਨੋਰਮਲ ਸਬ ਗਰੁੱਪ ਹੁੰਦਾ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਈ ਸਬਸੈੱਟ ਆਫ ਜੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਬਣ ਗਈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਟ੍ਰਿਵਲੀ ਟਰੂ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟ੍ਰਿਵਲੀ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਹੋਏਗੀ ਹੀ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਫਸਟ ਇਗਜ਼ੈਂਪਲ ਇਹੋ ਜੀ ਹੈ ਜੇ ਇਗਜ਼ਾਮ 'ਚ ਵੀ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਕੀ ਆ ਉਹਦੀ ਇਗਜ਼ੈਂਪਲ ਦਿਓ ਅਤੇ ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਇਗਜ਼ੈਂਪਲ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਿਕੋਜ਼ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫਸਟ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਫ ਏ ਗਰੁੱਪ ਹਾਂਜੀ ਸੈਕਿੰਡ ਜੇ ਆਪਾਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਕੀ ਆ ਕੋਈ ਪਰਮੂਟੇਸ਼ਨ ਆ ਪਰਮੂਟੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਬੀ ਏ ਸੀ 'ਚ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਪਰਮੂਟੇਸ਼ਨ ਗਰੁੱਪ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਏ ਸਮੈਟ੍ਰਿਕ ਗਰੁੱਪ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਪਰਮੂਟੇਸ਼ਨ ਸਮੈਟ੍ਰਿਕ ਗਰੁੱਪ ਹੋ ਗਿਆ ਆਫ ਡਿਗਰੀ 3 ਦਾ ਦੈਨ ਆਈਡੈਂਟੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਵੀ ਗਰੁੱਪ ਹੋਵੇ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਆਫ ਆਈਡੈਂਟੀ ਮਸਟ ਆ ਆਈ ਇਜ਼ ਏ ਸਬਸੈੱਟ ਆਫ ਏ ਥ੍ਰੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਏ ਥ੍ਰੀ ਕੀ ਆ ਅਲਟਰਨੇਟਿੰਗ ਗਰੁੱਪ ਅਲਟਰਨੇਟਿੰਗ ਗਰੁੱਪ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੈੱਟ ਆਫ ਆਲ ਈਵਨ ਪਰਮੂਟੇਸ਼ਨ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਆਈ ਆਈਡੈਂਟੀ ਏ ਥ੍ਰੀ ਦਾ ਸਬਸੈੱਟ ਆ ਏ ਥ੍ਰੀ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਦਾ ਸਬਸੈੱਟ ਆ ਇਹ ਕੀ ਆ ਨੋਰਮਲ ਸੀਰੀਜ਼ ਆ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਈਡੈਂਟੀ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਏ ਨੋਰਮਲ ਸਬ ਗਰੁੱਪ ਆਫ ਐਸ ਥ੍ਰੀ ਇਹ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੂਫ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਐਂਡ ਏ ਥ੍ਰੀ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਏ ਨੋਰਮਲ ਸਬ ਗਰੁੱਪ ਆਫ ਐਸ ਥ੍ਰੀ
बिकॉज एस थ्री जिहड़ा हुंदा उहदे विच अपने को इहदे नॉर्मल नूं प्रूफ करन लई अपने को एक प्रॉपर्टी हुंदी है कि जे अपने को इंडेक्स टू होवे तां वी आपां प्रूफ कर सकदे हां। आइडेंटिटी तां इहदा नॉर्मल सब ग्रुप होएगा ही होएगा, ए थ्री नूं इस तरह इंडेक्स निकाल के आपां एस थ्री दा नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ कर सकदे हां, क्योंकि एस थ्री जिहड़ा परमुटेशन ग्रुप आ जो भी सिमेट्रिक ग्रुप ऑर्डर थ्री दा, इहदियां हाफ परमुटेशन ईवन हुंदियां हाफ ऑड हुंदियां। ए थ्री जिहड़ा सब ग्रुप आ इहदा दैट इज़ अल्टरनेटिंग ग्रुप, उहदे विच ईवन परमुटेशन हाफ होणगियां। एस थ्री दा जे ऑर्डर अपने को सिक्स आ दैन अद्धियां परमुटेशन की हो गईयां, थ्री परमुटेशन हो गईयां। जदों आपां इहदा इंडेक्स फाइंड आउट करांगे दैन अपने को टू आ जाणा। और बी एस सी दे विच इक थ्योरम सी कि जे अपने को जी ते उहदे सब ग्रुप दा इंडेक्स टू आ जावे ते दैन सब ग्रुप इज़ ऑलवेज़ ए नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ जी, दैट मीन्स ये की बन जाएगी अपने को नॉर्मल सीरीज बन जाएगी। हाँ जी, नेक्स्ट एग्जाम्पल दे रहे हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये आप कह रहे हैं कि ये नॉर्मल सीरीज है या सब नॉर्मल सीरीज है। हाँ जी, जी एग्जाम्पल लिखी है, आई इज ए सबसेट ऑफ ई, ई इज ए सबसेट ऑफ बी फोर, बी फोर इज ए सबसेट ऑफ ए फोर, ए फोर इज ए सबसेट ऑफ एस फोर। एक्चुअली एस फोर की है सिमेट्रिक ग्रुप आ डिग्री फोर का, इहदा आपां ऑर्डर फाइंड आउट कर सकते हो ही एन फैक्टोरियल दे नाल ही, तुसीं बी एस सी च थ्योरम कीती हुई है। दैन इहदे आपां सब ग्रुप्स लिख दिते ई वी फोर ए फोर, ए जिहड़ी है ये सब नॉर्मल सीरीज है। सब नॉर्मल सीरीज क्यों है, क्योंकि ई जिहड़ा है दैट इज़ ए नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ बी फोर, बिकॉज ई दा ऑर्डर किन्ना टू, बी फोर दा ऑर्डर किन्ना अपने को फोर, जदों इंडेक्स फाइंड आउट किया किन्ना आ गया टू, जिहदा इंडेक्स टू आ वह की बन जाता नॉर्मल सब ग्रुप। सिमिलरली वी फोर ए फोर का है अपने को सब ग्रुप बिकॉज ए नॉर्मल सब ग्रुप बन गया बिकॉज इन्हों का इंडेक्स की है टू। इसी तरह ही ए फोर एस फोर का की है नॉर्मल सब ग्रुप। इसका मतलब यह है कि जी सीरीज आ ये सब नॉर्मल सीरीज नहीं, इतनी इस तरह नहीं आना इज ए सब नॉर्मल सीरीज, ये जस्ट ये सीरीज आनी है कि दिस इज ए सब नॉर्मल सीरीज, नॉर्मल सीरीज नहीं आनी, सॉरी ये आनी है सब नॉर्मल सीरीज आनी है, बट इट इज नॉट ए नॉर्मल सीरीज बिकॉज ये सारे दे सारे एस फोर दे नॉर्मल सब ग्रुप नहीं हो गए, एक दूजे दे नॉर्मल सब ग्रुप आ। एज द दिस ग्रुप ऑफ एस फोर इज नॉट नॉर्मल इन एस फोर बिकॉज जिहड़ा ये आपां ई लिता ए एस फोर दा नॉर्मल सब ग्रुप नहीं हैगा, दैट मीनस ये जिहड़ी सीरीज आ ये नॉर्मल सीरीज नहीं है बट ये सब नॉर्मल सीरीज आ, ये सीरीज नॉर्मल सीरीज नहीं आनी। हाँ जी, ये एग्जाम्पल सी। नैक्सट है अपने को कंपोजिशन सीरीज। हुण नॉर्मल सीरीज करन तो बाद अपनी मेन डेफिनेशन आती है कंपोजिशन सीरीज की। कंपोजिशन सीरीज की होंगी है किसी ग्रुप की, उसी तरह ही आप लेना कोई नॉर्मल सीरीज लेनी जी नॉट जी वन जी म्यू विदाउट रेपीटेशन। ये आपको पता कि सीकुंस ऑफ सीरीज के आप विदाउट रेपीटेशन लें जिदे ये सारे के सारे फैक्टर्स आ जी आई ओवर जी आई माइनस वन, ये सारे के सारे की होने चाहिए सिंपल ग्रुप्स होने चाहिए है। सिंपल ग्रुप्स आप पढ़िया हुआ नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप दैट इज कॉल्ड सिंपल ग्रुप, दैट मीनस ये जो सिंपल ग्रुप का मतलब यह होंगे किसी भी जी नूं आपां सिंपल ग्रुप कदों कहिंदे आ जदों उहदा कोई भी प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप ना होवे, दैट मीनस उहदे किहड़े सब ग्रुप होण इमप्रॉपर। इमप्रॉपर दा मतलब की है, एक तां उह अपने आप होवे इटसेल्फ ते दूसरा उहदा सब ग्रुप आइडेंटिटी होवे, फिर उहनूं आपां सिंपल ग्रुप कहिंदे आ। हुण इहदे सारे दे सारे फैक्टर्स की होणगे, ये सिंपल ग्रुप्स होणगे ते दैन इस सीरीज़ नूं आपां की कहांगे कंपोजिशन सीरीज कहांगे। और जिहड़े फैक्टर्स आ जी आई ओवर जी आई माइनस वन, इन्हां नूं आपां की कहांगे कंपोजिशन फैक्टर्स कहांगे। ओके, एक इहदा मतलब कंपोजिशन सीरीज लई की चाहिदा, एक तां नॉर्मल सीरीज चाहिदा, एक आपां नूं चाहिदा कि जिहड़े इहदे फैक्टर ग्रुप्स आ और ऑल सिंपल ग्रुप्स, ये सिंपल ग्रुप्स होने चाहिए आ। हाँ जी, इफ जी इज़ ए सिंपल ग्रुप, जे जी सिंपल ग्रुप आ इहदा मतलब की हुंदा इहदा कोई भी प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप नहीं हैगा। जे प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप नहीं हैगा दैट मीनस इमप्रॉपर होएगा, इमप्रॉपर का मतलब आइडेंटिटी इटसेल्फ होएगा जा जी होएगा। जे दो ही होणगे, आपां नूं पता ई ऑलवेज ए सबसेट ऑफ जी, जी दे विच हमेशा सबसेट हुंदा ही हुंदा, इहदा इहदे विच कंटेन हुंदा ही हुंदा, और ई सबसेट ऑफ जी दैन इहदा फैक्टर ग्रुप की होएगा जी ओवर आइडेंटिटी, वह की हो गया जी इटसेल्फ होएगा, दैट मीनस वह की हो गया अपने को सिंपल है। इहदा मतलब जे सी जी सिंपल ग्रुप है ते देन आइडेंटिटी इज ए सबसेट ऑफ जी, दिस इज द ओनली कंपोजिशन सीरीज ऑफ जी।
यही जी की कंपोजिशन सीरीज होएगी। हुण आपां इहदी एक दो एग्जाम्पल्स करांगे। फर्स्ट एग्जाम्पल है उसी तरह जी एस थ्री अपने को परमुटेशन ग्रुप आ, सिमेट्रिक ग्रुप आ। हाँ जी की करांगे, ये सिमेट्रिक ग्रुप आ, यदि आपां ओ ले लैने आ, सीरीज बना लैने आ। ई इज ए सबसेट ऑफ दिस, ए कोई आपां सब ग्रुप ले लिया इहदा, दिस सब ग्रुप इज ए सबसेट ऑफ एस थ्री। हाँ जी एस थ्री दे विच आ गया, इहनूं आपां की कहांगे कंपोजिशन सीरीज। कंपोजिशन सीरीज क्यों आ, बिकॉज ये नॉर्मल सीरीज आ, पहला पिछे भी आपां करके आए हैं। दूसरी गल ये आ कि इहदे जिहड़े फैक्टर ग्रुप्स होंगे वह की होंगे, सिंपल होंगे। बिकॉज जे आपां इहदे फैक्टर ग्रुप्स फाइंड आउट करिए की होएगा, एस थ्री ओवर जिहड़ा विच वाला सब ग्रुप आ, इहनूं नाम दे दो सपोज कर लो एच दा, एस थ्री ओवर एच हो गया, दिस इज सिंपल। क्यों, क्योंकि एदा होर कोई भी फैक्टर अनदर नॉर्मल प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप नहीं होएगा। हाँ जी दैट मीनस एक ही हो जाएगी अपने को कंपोजिशन सीरीज बन जाएगी। इसे तरह आप जी कोई साइक्लिक ग्रुप ले लिया, जी का ऑर्डर ले लिया सिक्स, जनरेटेड बाय ए, जे जी ए तो जनरेट होएगा तो दैन आओ दे एलीमेंट्स होंगे ए ए स्केयर ए क्यूब, आप बी ए सी किया हो। मान लें एक सीरीज मान लें जी एच, एच की ले लिया जिदे विच ए क्यूब तो जनरेट होने वाले आ। हाँ जी जिहड़े ए क्यूब तो जनरेट होंगे उन्होंने आप लिखांगे ए क्यूब, तो दूसरा एलीमेंट की होएगा ए की पावर छे, जिहड़ी ए की पावर सिक्स होएगी उन्होंने आप आइडेंटिटी लिख सकते हैं, और जिहड़ा बाद विच की होएगा ई। ए जिहड़ी सीरीज बन गई जी एच ई, ए की बन गई अपने को कंपोजिशन सीरीज बन गई। सिमिलरली जी एन, एन दे विच की ले लो ओ एलीमेंट्स ले लो जिहड़े ए स्क्वायर तो जनरेट हो रहे हैं, इहदा मतलब ए की बन गई अपने को डिफरेंट कंपोजिशन सीरीज बन गई। बिकॉज एक तो यह नॉर्मल सीरीज आ, दूसरा इन्हों के फैक्टर ग्रुप्स की आ सिंपल है। हाँ जी नैक्सट क्वाटरनियन ग्रुप लिता हो, क्वाटरनियन ग्रुप की सीरीज है अपने को। क्वाटरनियन ग्रुप आप पढ़िया हुआ ये एलीमेंट्स होंगे आ, प्लस माइनस वन, प्लस माइनस आई, प्लस माइनस जे, प्लस माइनस के। हाँ जी ये एलीमेंट्स होंगे आ, यदा मतलब इन्हों की आप सीरीज लिख सकते हैं। हाँ जी सीरीज की लिखी आ, सब तो पहला आइडेंटिटी वन लिख लिया, वन वन माइनस वन कोई सबसे सब ग्रुप ले लिया इस सैट के कंटेन करता, वन माइनस वन ए कंटेन करता, ए जी कंटेन करता। इसी तरह आप आई माइनस आई, जे माइनस जे, के माइनस के लैके तीन डिफरेंट सीरीज लिखिया, ये सारिया कंपोजिशन सीरीज आ। हूँ इतने आप प्रूफ करके दसते हैं क्योंकि वह कंपोजिशन सीरीज आ, ईवन जिन्हें पिछले आप रिजल्ट किए वह भी तुम प्रूफ कर सकते हैं। हाँ जी देखो की है, एक सीरीज ले लेने हैं, कोई सीरीज मान लेने ये पहले वन में आप जी नॉट नाम देता, दूसरे नूं आपां की कहा जी वन कहता, तीसरे जिहड़ा सब ग्रुप आ उहनूं कहता जी टू, और लास्ट ते अपने को की आ गया जी। फर्स्ट सीरीज इस तरह ले ली दैन, हाँ जी पहली गल तां ए जदों सीरीज लेती दैन इहदा आपां नॉर्मल कढ़ना, ते दूसरी गल इहनूं आपां सिंपल प्रूफ करना। हाँ जी सिंपल ही की करांगे कि ऑर्डर ए जी इहदा लवांगे, क्योंकि आपां नूं पता कि जिसका ऑर्डर प्राइम ऑर्डर होवे वह भी ग्रुप की हुंदा सिंपल हुंदा, एवरी ग्रुप ऑफ प्राइम ऑर्डर इज ऑलवेज सिंपल। इस सिंपल प्रूफ करने लिए नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप प्रूफ करने लिए तुहानूं ये रिजल्ट, तुसीं ये रिजल्ट प्रूफ कर सकते हैं कि उन्हां दा फैक्टर ग्रुप कढ़ के उहदा ऑर्डर फाइंड आउट कर लो। हाँ जी फैक्टर ग्रुप, पहला फैक्टर ग्रुप लिखते हैं जी ओवर जी नॉट, इहदा ऑर्डर फाइंड आउट करते हैं। जी का ऑर्डर कितना सी एट, जी टू का ऑर्डर किन्ना सी फोर। हाँ जी यदा फैक्टर ग्रुप का ऑर्डर फाइंड आउट किया किन्ना आ गया टू आ गया, जे टू आ गया दैट मीनस यदा ऑर्डर जी ओवर जी टू का की हो गया प्राइम, यदा मतलब एक ही हो गया सिंपल बिकॉज इट हैज़ नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप। सिमिलरली जी टू ओवर जी वन का कटिया एक ही आ गया टू आ गया, जी वन ओवर जी नॉट का कटिया भी की आ गया टू, देयरफॉर ऑल द फैक्टर ग्रुप्स आर ऑफ प्राइम ऑर्डर, दस वी हैव नो नॉर्मल नो ट्रिवियल नॉर्मल सब ग्रुप, हैंस दे आर सिंपल। यदा मतलब ये है कि जी अपने को हर एक फैक्टर ग्रुप का ऑर्डर प्राइम आ गया, दैट मीन्स नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप आ गए, जे नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप आ गए दैट मीन्स ये सिंपल हो गए, जे सिंपल हो गए दैट मीन्स एक ही बन गया अपने को कंपोजिशन सीरीज बन गया। इस तरह आप प्रूफ कर सकते हैं कोई भी ग्रुप लैके वो सब ग्रुप्स बना के कि वह कंपोजिशन सीरीज बना रही हैं या नहीं बना रही। हाँ जी हूँ आप रिलेटेड एक दो थीरम्स करांगे अज। दिस फर्स्ट थीरम है एवरी फाइनाइट ग्रुप जी हैज़ ए कंपोजिशन सीरीज, कोई भी ग्रुप दिता वो कंपोजिशन सीरीज जरूर होएगी ही होएगी। हाँ जी प्रूफ यदा देखो,
इफ जी इज सिंपल, जे जी सिंपल आ, सिंपल आप हमने पिछे लिख के आए हैं, सिंपल का मतलब नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप, दैट मीन्स इटसेल्फ होएगा या आइडेंटिटी होएगा, एरा मतलब पहली सीरीज की बन गई ई इज ए सबसेट ऑफ जी, दैट मीन्स इट इज ए कंपोजिशन सीरीज ऑफ जी, जे जी सिंपल है ए कंपोजिशन सीरीज होगी। ऑल्सो इफ ऑर्डर ऑफ जी इज इक्वल टू वन, जे जी का ऑर्डर वन आ, वन का मतलब इक्व एलीमेंट होएगा, वह कहड़ा होएगा आइडेंटिटी, दैन फिर उही उपर वाली ही कंपोजिशन सीरीज होगी। इनू आप इस तरह भी लिख सकते हैं, जी इज द कंपोजिशन सीरीज ऑफ जी विदाउट फैक्टर्स। नाउ हुण आप अज्यूम कर लें जी इज नॉट सिंपल, एक तो जी सिंपल नहीं है, दूसरा इंडक्शन लगा रहे हैं, मैथमेटिकल इंडक्शन के अकॉर्डिंगली की हुंदा, वनली प्रूफ कर दो, लैस दैन ऑर्डर जी लिए आप अज्यूम कर लिया, ठीक है ना, एंड द रिजल्ट होल्ड्स फॉर ऑल ग्रुप्स ऑफ ऑर्डर लैस दैन ऑर्डर जी, सारे वो ग्रुप्स जिन्हों का ऑर्डर जी के ऑर्डर नालों घट आ, वो रिजल्ट की आ ट्रू आ मैथमैटिकल इंडक्शन लिए। हाँ जी, हूँ आप प्रूफ कर रहे हैं कि जेडे मैथमैटिकल इंडक्शन के अकॉर्डिंगली सैकेंड स्टैप आप प्रूफ यूज कर लिया, थर्ड स्टैप आप प्रूफ करा, एज जी इज नॉट सिंपल, जी नॉट सिंपल आप लेके चले हैं, जे जी नो सिंपल है, यदा मतलब यदा सिंपल का मतलब की होंगे नो प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप, कोई भी प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप नहीं होएगा, नॉट सिंपल का मतलब यदा कोई ना कोई नॉर्मल सब ग्रुप जरूर होएगा। हाँ जी, वो आप ले लिया एच नाम ले लिया, देयर फोर देयर एग्जिस्ट ए मैक्सिमल नॉर्मल सब ग्रुप एच ऑफ जी, एच जी की हो गया सब ग्रुप हो गया नॉर्मल, क्यों, बिकॉज जी इज नॉट सिंपल, दैन ऑबवियसली एच जे जी का सब ग्रुप आ, एच का ऑर्डर जी के ऑर्डर नालों घट होएगा, ये आ गया अपने को, देयर फोर बाय मैथमैटिकल इंडक्शन हाइपो मैथमैटिकल हाइपोथीसिस ऑन एच। हाँ जी, उपर आप प्रूफ करके आए हैं जिस ग्रुप के ऑर्डर नालों घट जेडे भी ग्रुप्स आ उहदे लई रिजल्ट की आ होल्ड कर रहे हैं, एच का ऑर्डर भी जी के ऑर्डर नालों घट आ, इहदा मतलब एच लई थ्योरम की होएगी ट्रू आ, थ्योरम ट्रू की आ कि इहदी कोई ना कोई कंपोजिशन सीरीज होएगी, देयर फोर बाय इंडक्शन हाइपोथीसिस एच हैज़ ए कंपोजिशन सीरीज, केड़ी कंपोजिशन सीरीज अपने वालों नाम देता है एच की कंपोजिशन सीरीज नू, ई सपोज करना ही करना अपने को आइडेंटिटी तो स्टार्ट होएगी, ई इज इक्वल टू एच नॉट इज ए सबसेट ऑफ एच टू इज ए सबसेट ऑफ एच थ्री, एच वन एच टू एच थ्री एच एस ले लिया, एच एस कि बराबर आ गया एच दे, एक इहदी कंपोजिशन सीरीज होगी एच दी। हाँ जी, इनू ही सीरीज एक कंपोजिशन सीरीज है, इतने ही दोबारा करो कि एच कि कंटेन आ जी दे विच, क्योंकि बिकॉज एच इज ए नॉर्मल सब ग्रुप ऑफ जी, दैट मीनस एच एस कि कंटेन हो गया जी दे, एरा मतलब कि कंपोजिशन सीरीज बन गई हूँ अपने को जी दी, यही आप प्रूफ करना सी कि किसी भी फाइनाइट ग्रुप की कंपोजिशन सीरीज होएगी ही होएगी, ये आप प्रूफ कर दिता। हाँ जी, नैक्सट एक होर थीरम कर रहे हैं, एन अबीलियन ग्रुप जी हैज़ ए कंपोजिशन सीरीज इफ एंड ओनली इफ जी इज फाइनाइट, कि कोई अबीलियन ग्रुप है जी ओदी जी कंपोजिशन सीरीज है, दैन जी फाइनाइट होएगा, जे जी फाइनाइट है तो दैन ओदी कंपोजिशन सीरीज होएगी। प्रूफ देखो हूँ, इफ जी इज फाइनाइट, जे जी फाइनाइट है ऑबवियसली हूँ ही आप प्रूफ करके आए हैं थ्योरम वन च, दैन ये कोई कंपोजिशन सीरीज होएगी, ईवन जिहड़ा ग्रुप फाइनाइट आ वो चाहे अबीलियन होवे चाहे नॉन अबीलियन होवे, आपां सबली प्रूफ किया कि उहदी कोई कंपोजिशन सीरीज होएगी ही होएगी। हुण आपां कनवर्सली प्रूफ करना, हाँ जी, इत्थे उही थ्योरम पिछली वाली प्रूफ करनी है, थ्योरम वन कनवर्सली च, मान लो जी की आ अबीलियन ग्रुप आ विद कंपोजिशन सीरीज, हुण आपां की प्रूफ करांगे जी नूं फाइनाइट। हाँ जी, ग्रुप फाइनाइट कदों हुंदा, जदों उहदे विच फाइनाइट नंबर ऑफ एलीमेंट्स हुंदे आ, फाइनाइट नंबर ऑफ एलीमेंट्स का मतलब उहदा ऑर्डर फाइनाइट हुंदा, इसलिए आपां ग्रुप का ऑर्डर फाइंड आउट करांगे। हाँ जी, हुण की लैके चलते हैं, जी अबीलियन आ, इहदी कंपोजिशन सीरीज आ, कंपोजिशन सीरीज नूं आपां ए नाम देता ई इज इक्वल टू जी नॉट इज ए सबसेट ऑफ जी वन अप टू जी एन इज इक्वल टू जी, ए मान लिया आपां कंपोजिशन सीरीज है। दैन द क्वेश्चन ग्रुप, जे कंपोजिशन सीरीज आ दैन इहदे जिहड़े सारे दे सारे क्वेश्चन ग्रुप्स होणगे उह की होणगे, सिंपल होणगे, ओके। हुण जी की सी अबीलियन, जे जी अबीलियन आ ओबवियसली इहदे सब ग्रुप्स भी अबीलियन होणगे। हाँ जी, ये सब ग्रुप्स भी अबीलियन होंगे, सब ग्रुप्स का मतलब ये फैक्टर ग्रुप्स भी अबीलियन होंगे, क्वेश्चन ग्रुप्स, यहाँ मतलब क्वेश्चन ग्रुप की आ गए सिंपल भी आ गए, सिंपल क्यों आए हैं क्योंकि कंपोजिशन सीरीज आ, अबीलियन भी आ गया, अबीलियन क्यों आए हैं क्योंकि ग्रुप अबीलियन आ,
there then the quotient groups are simple abelian groups for all i har ek i therefore je the quotient group simple abelian apan nu pata jehda vi eh je group hove jehda simple abelian hove then this is a group of prime order oda order ki hunda prime order ए अपनी बी एस सी की थियोरम से हाँ जी यदा मतलब जी आई ओवर जी आई माइनस वन योजा ग्रुप हो गया जिदा ऑर्डर की होएगा प्राइम ऑर्डर होएगा प्राइम ऑर्डर नाम आप पी आई का देता दैट मीनस आई की वैल्यू पुट करनी शुरू कर दें सब तो पहला आई नो वन पुट किया अपने को पहला सब ग्रुप की आ गया फैक्टर ग्रुप सॉरी जी वन ओवर जी नॉट यदा ऑर्डर की आ गया पी वन आ गया पी वन की है प्राइम नंबर दूसरा फैक्टर ग्रुप की आ गया जी टू ओवर जी वन एदा ऑर्डर की आ गया पी टू विच इज़ ए प्राइम नंबर तीसरा की आ गया जी थ्री ओवर जी टू एदा ऑर्डर की आ गया पी थ्री ए भी किया प्राइम नंबर इसी तरह ही करते गए अपने को किया गया जी आई ओवर जी आई माइनस वन का एदा ऑर्डर की आ गया पी आई ए भी किया प्राइम नंबर और लास्टली आप जे इन जी लिख दिए तो नीचे उपर जी एन ले लिए नीचे जी एन माइनस वन ले लिए कोई फैक्टर ग्रुप ले लिए जी एन कि बराबर है जी दे बराबर है दैन दिस इस फैक्टर ग्रुप का ऑर्डर की हो गया पी एन क्योंकि जे इतने आप जी एन लीए तो दैन ऑर्डर की होजूगा पी एन और जी एन कि इक्वल है जी दे ही इक्वल है दैट मीनस यदा ऑर्डर भी प्राइम हो गया हूँ देखो ध्यान ना कि सारे के सारे जिड़े आप फैक्टर ग्रुप फाइंड आउट किए हैं इन्हों के ऑर्डर की है प्राइम ऑर्डर ने हाँ जी की करते हैं जी का ऑर्डर फाइंड आउट करते हैं लास्ट तुम रेसीप्रोकल चल पिछे चलना वापस ये जी का ऑर्डर का बराबर होएगा जन जो तुम सॉल्व करोगे कि बराबर आए ना ऑर्डर ऑफ जी ओवर ऑर्डर ऑफ जी एन माइनस वन इज इक्वल टू पी एन आए ना हाँ जी जी एन माइनस वन की ऑर्डर में दूसरी साइड लैके अपने को किया गया ऑर्डर ऑफ जी इज इक्वल टू पी एन इन टू ऑर्डर ऑफ जी एन माइनस वन इस तो उपर वाले तो देखो ऑर्डर ऑफ जी एन माइनस वन का की होएगा वो होएगा पी एन माइनस वन इन टू ऑर्डर ऑफ जी एन माइनस टू हाँ जी फिर ऑर्डर ऑफ जी एन माइनस टू का पुट कर देना उपर जा इस तो उपर वाली तो जाके ओदा ऑर्डर पुट करके इस तरह ही बैक स्टैप के नाल आप करने ऑर्डर पुट करी जाने तो दैन ताडे को रिजल्ट की आया ना पी एन इंटू पी एन माइनस वन अप टू पी एन इंटू पी एन माइनस टू कर देंगे पी टू पी वन आया ना यदा मतलब जी का ऑर्डर की आ गया जी का ऑर्डर आप प्रूफ कर दिता पी वन पी टू अप टू पी एन आ गया प्रोडक्ट के बच्चे आके हाँ जी इन आप इस तरह लिख सकते हैं प्रोडक्ट ऑफ ऑल पी आईज आई इज इक्वल टू वन टू एन प्राइम ऑर्डर आ गया अपने को क्योंकि जी का ऑर्डर की आ गया प्रोडक्ट ऑफ ऑल प्राइम नंबरस ये फाइनाइट ऑर्डर है क्योंकि आई इज इक्वल टू वन टू एन आ मतलब जी की हो गया ग्रुप हो गया ऑफ फाइनाइट ऑर्डर हाँ जी जे जी ग्रुप हो गया ऑफ फाइनाइट ऑर्डर का दैन जी की हो गया फाइनाइट ग्रुप हो गया ये अपनी ये थ्योरम कंप्लीट हुई है अज आप इतने तकरी करा नैक्सट लैक्चर के आप यस मॉस लैमा करा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है ओके थैंक यू